अगर आपको बहुत ज़्यादा सूखी खांसी हो रही है, जिससे कि आपके चेस्ट में, सीने में बहुत ज़्यादा जकड़न लगती है, बलगम बाहर नहीं आ रही है, जिसकी वजह से बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है, तो उसके लिए आप 4 मेडिसिन्स का कॉम्बिनेशन लीजिए। पहली मेडिसिन है आपकी एकोनाइट, दूसरी है आपकी एंटीमोनियम टार्ट, थर्ड मेडिसिन है आपकी ब्रायोनिया एंड लास्ट मेडिसिन है फेरम फॉस। इन चारों को आप इक्वल क्वांटिटी में मिक्स कर लें। जैसे आपने अगर एकोनाइट की 10 बूंदें ली हैं तो सबकी 10-10 बूंदें लीजिए, एक शीशी में मिक्स करके रख लीजिए। फिर उसकी आप 1 या 2 बूंदें 1 चम्मच पानी में लीजिए और उसको 4-4 घंटे में रिपीट करिए।